अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो सब दोस्त? खैरियत से हो? अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, 19 फीमेल और एक ब्रीडर सेल हो गए और ये मर्दान की तरफ कार्गो हो रहे हैं। तो भाई ने अल्हम्दुलिल्लाह इत्मीनाद किया, उन्होंने पेमेंट भेजी है और अल्हम्दुलिल्लाह उनके लिए ये जानवर कार्गो हो रहे हैं। 19 फीमेल और एक ब्रीडर है और 6 बकरियाँ बच्चों वाली हैं, 10 बच्चे 6 बकरियाँ, वो भी उसी भाई ने ख़रीदी हैं। तो ये कल वीडियो आपके सामने लगाई है, सब भाई को पता है। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह ये माल कार्गो भी हो रहा है और वीडियो भी बन रही है, अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी भी रेडी है। तो गिनती करवा के लोडिंग करवाएंगे। तो मुकम्मल वीडियो देखें। अभी बच्चों वाली बकरियां दिखाता हूँ, 2-2, 3-3 लीटर दूध देने वाली बकरियां, वो भी आपको चेक करवाता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अल्हम्दुलिल्लाह ये देखें, बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं, खूबसूरत, बड़े कान माशाल्लाह, अच्छी हाइट लेंथ और ज़बरदस्त मुनासिब पैसों में भाई को दिए हैं। और जिस भाई को जितने भी जानवर ये लेने आर्डर दें, 100 लें, 200 लें, 300 लें, अल्हम्दुलिल्लाह आप हमारे फार्म पे आके ख़रीदारी कर सकते हैं। ऑनलाइन लें, कोई धोखा कोई फ़्रॉड नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह ये आपके सामने की बात है। आज तारीख जो 31 है और 11वां महीना 2020 सजावल गोट फार्म पे ये अभी जानवर अल्हम्दुलिल्लाह कार्गो हो रहे हैं। पैसे भी आ गए भाई के अल्हम्दुलिल्लाह। ये अभी 20 पट्टियाँ 19 पट्टियाँ एक ब्रीडर ये आपके सामने अभी कार्गो करेंगे। तो वीडियो को लाइक शेयर तो हक बनता है। अल्हम्दुलिल्लाह सारा काम इत्मीनाद का। आप अल्हम्दुलिल्लाह 2 लें, 10 लें, 20 लें, 100 जानवर भी लें, अल्हम्दुलिल्लाह आपका पैसा कहीं नहीं जाएगा। इंशाअल्लाह ताला इत्मीनाद करें और हमारे फार्म पे आएँ, विज़िट करें, अपनी मर्ज़ी के साथ चुन चुन के बकरियाँ और बकरे ख़रीदारी करें। ये देखें जी माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत लाजवाब चीज़ है माशाल्लाह। ये अभी गाड़ी पे ले जाते हैं, लोडिंग करवाते हैं। मेरा चलो यार, ये 20 दाने बिस्मिल्लाह करके लोडिंग करो। इसके बाद बच्चों वाली बकरियां भी हैं और ये अब बच्चे ऊपर लोड हैं, सामने देख सकते हैं, तिरपाल लगाएंगे। और ये बकरियां हैं, ये आपके सामने बच्चों वाली। और ये जानवर जितने भी खड़े हैं ना, सारे सेल हो गए। ये भाई आए, भाई आप कहाँ से आए हैं?